यार तब हॉस्पिटल लेकर रहा था सोयोगी काम को क्या ये जन दांत में ना वो ना बिल्कुल जब भैया की पिट्टी कर दे पिट्टी कर दे ये काटी कौन हो मेरे को मत पकड़ मेरे को देख काट इसको जा भाजी का No. ए काटन जो ए ए मारना मत ये भैया आना किसने बोला ये काटन जो ये काटेगा तुम दोनों को ए क्यों कर हला दाल भी नहीं काटी कौन काटी काय याची हाथ में लगा ए क्यों मारा तूने छोरी बोल उसको कान पकड़ दोनों हाथ पकड़ कान देखो ये उसका पूछ छोरी कर गुल्लू ए मत कर कुल्लू मत खोल कानू Run. मत पकड़ ऐसे ना रुको
ए छोड़ उसको। क्यों पकड़ा? मत कर, काटेगा। काट। ओए गंदा, मत छेड़ उसको। भम भम मैं चलाऊं बे। भमून भमून। ओए सॉरी बोलो उसको। ना ना गुन्नू पे पूछे ए मुंह नहीं चलना सीधा। मणि मणि के साले काटेगा कुछ हो। Run. ये देखो, ये इसके हर बाहर भाग के ये भैंस में बैठा हुआ है। ये गिलबेट में माँ बे, और भैंस भी उसको कुछ नहीं बोला, जबकि मारने आता है आजकल। ये देख रहे गोला गोला। क्या कौन पठान? चुनू तू कहाँ पे? कौन हो चुनू? चुनू कौन हो? तू है माँ पे के लिए बैठ था। ओए ओए Run. ना करना माउल तुमको दूं वहाँ का बाहर निकल। Oh no! उम्र सारी Tahu kah? Itu papa kamu tahu. Papa itu nggak tahu lu. Oh,